तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों, उम्मीद होगा कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप वीवो फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। गाइज, यदि आप वीवो का फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है, आपका आवाज़ नहीं आ रहा है, तो मैं आपको इस वीडियो में 3 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका वीवो फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। 100% गारंटी के साथ कहता हूँ। तो यदि आप भी जानना चाहते हो कौन सा सेटिंग है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में ऊपर सर्च करने का ऑप्शन होगा, उस पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो लिख देते हैं। बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो कैसे लिखा जाता है। देन आपको मोनो ऑडियो पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मोनो ऑडियो दिखाई दे रहा होगा, ये आपके फ़ोन में बंद होगा, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। तो गाइस, इसको ऑन करने से आपका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। पहले इस सेटिंग करने से आपका फ़ोन ठीक हो सकता है। तो अब आपको बैक आना है। देन अब आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम को आपको पूरा फुल कर देना है, इससे भी आवाज़ कम हो जाता है। तो इसको फुल करने के बाद अब आपको नीचे आना है। यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑडियो बूस्टर दिया होगा, ये आपके फ़ोन में बंद होगा, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। यह बूस्टर लिखा है, यानी इसका मतलब आवाज़ बढ़ाने के लिए यह सेटिंग दिया होता है, तो इससे भी आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यह दोनों सेटिंग आपको कर देना है। तो चलिए, यह दोनों डन हो गया। अब आपको बैक आना है। तो चलिए अब आपको यहाँ पर अबाउट फोन में आना है। देन यहाँ पर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन दिया होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर बिल नंबर दिया होगा, इस पर आपको 7 बार क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। तो अब आपको बैक आना है, यहाँ पर सिस्टम में आना है। सिस्टम में आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे डेवलपर ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक कर देना है और डेवलपर ऑप्शन को ऑन कर लेना है। अब आपको स्लाइड करके नीचे आना है। चलिए नीचे आ जाते हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग है गाइस, इसको ऑन कर देंगे तो आपका वीवो फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम दिया होगा, ये आपके वीवो फ़ोन में बंद होगा, तो इसे आपको ऑन कर देना। इससे आपका वीवो फ़ोन का साउंड ठीक हो जाएगा, 100% गारंटी के साथ कहता हूँ। तो यह तीनों सेटिंग आपको कर देना। उसके बाद आपका वीवो फ़ोन का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा, क्लियर एकदम साफ आवाज़ देगा। तो गाइस, यदि आप वीवो फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस पर वीडियो बना, आई कार्ड पर दे दूँगा, जाके देख सकते हैं। तो ऐसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी वीडियो को मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं।